बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कसरानी इलेक्ट्रिक स्टोर के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। ये आप दोस्तों के सामने जो मशीन है, फुली ऑटोमेटिक मशीन है, वॉशिंग मशीन फ्रंट लोड के साथ बेहतरीन क्वालिटी के अंदर 7,000 रुपये इसकी डिमांड है। रावलपिंडी इसकी लोकेशन है। अगर आप दोस्त लेना चाहते हैं तो इसके ओनर से मज़ीद रब्ता कर सकते हैं। इसके ओनर की डिटेल आप दोस्तों को कमेंट के अंदर मिल जाएगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।